अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको मेरे मिनी व्लॉग में खुशामदीद। आप देखो दिखा पैट्स वगैरह देखें। एक पैट्स बहुत जल्द ब्रीड करने वाला है आपके सामने, वो उसमें है जाली के इस वाले के सामने आपको नहीं येलो है, रेड आइज की फ़ीमेल है, बहुत ज़्यादा ब्रीड कर देगी। उसका मेल ये वाला है जो उड़ के गया अभी, वो बैठा है उसका मेल। बाकी ये देखें, बाकी हमारे सारे पेट्स बैठे, कुछ नीचे भी हैं। आज आपको ये दिखा रहा हूँ। और इनके पास खाना वगैरह तो है पड़ा, राइस वगैरह भी डाल दिए ने। राइस वगैरह भी शौक से खाते हैं, धनिया वगैरह भी शौक से खाते हैं। इन्होंने ये अपना गता खुद सारा ख़राब किया। ये देखें, यहाँ से ले गए हैं, यहाँ ले। और आज के मिनी व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।